बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवीद इरशाद डेयरी फार्म की तरफ से। आज हम बात करेंगे भैंस के जो सींग होते हैं उनको किस तरह बनाया जाता है और क्यों बनाया जाता है, किस वजह से बनाया जाता है। इस टॉपिक पे आज हम थोड़ी सी बात करेंगे। तो नाज़रीन, जो नीली रावी नस्ल की जो भैंस होती है उसके सींग जो होते हैं, सींग उसके गोल होते हैं, ऐसे इधर से ऐसे अंदर की तरफ होते हैं, गोल ऐसे। उसकी जो चोंच होती है वो ऐसे होती है। अभी हम आप लोगों को वीडियो में भी दिखाएंगे। वो जैसे सींग बढ़ता जाता है वो चोंच ऐसे उसके यहाँ पे खोपड़ी के अंदर धंसती जाती है। वो अंदर तक जब धंस जाती है, अंदर मांस के अंदर चली जाती है, तो जानवर जब मट्टी के अंदर सर मारता है तो वहाँ मट्टी वगैरह फंस जाती है और वो सींग आगे ज़्यादा जाने की वजह से अंदर ज़ख़म भी हो जाता है। ज़ाहिर सी बात है नाज़रीन, जब ज़ख़म होगा तो वहाँ फिर ज़ाहिर है कीड़े पड़ जाएंगे। तो वो कीड़े जो हैं फिर दिमाग के अंदर तक चले जाते हैं, तो इससे आप लोगों का जानवर ज़ाया हो सकता है। तो लिहाजा वो जो अंदर सींग जा रहा होता है वहाँ से उसको काट देना चाहिए। तो आए वीडियो में देखते हैं उस सींग को हम कैसे काटते हैं और किस तरह बनाते हैं। तो नाज़रीन, मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करें। अगर स्किप करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा आप लोगों को देखने का, कुछ पता नहीं चलेगा, कुछ समझ नहीं आएगी आप लोगों को। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें लाजमी, और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें। चलो, लाइक नहीं करते, लाइक ना करें, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें और वीडियो को फुल वॉच किया करें। यार, इससे आप लोगों को इन्फॉर्मेशन ही मिल रही है और क्या है। वैसे भी आप लोग सारा दिन मोबाइल यूज़ करते हो, यूट्यूब देखते हो। चलो, इस तरह जो फार्मर हजरात हैं जिनको शौक़ है जानवर रखने का, चलो उनको थोड़ी बहुत मेरी तरफ से भी इंफॉर्मेशन मिल ही जाती है। चलो, ज़्यादा नहीं, थोड़ी बहुत तो मिल ही जाती है ना। तो लिहाजा मेहरबानी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को फुल वॉच किया करें। तो जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, जो वीडियो देखते हैं, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। और ख़ास तौर पर जो लोग बाहर हैं हमारे बैठे, सऊदीया में, दुबई में, वो तो शौक़ से देखते हैं और मेरे ख़्याल में वो आकर यही काम करेंगे, डेयरी फार्मिंग वगैरह का काम ही करेंगे। तो लिहाजा उनके लिए ये काम इजी भी है, वो कर भी सकते हैं। जो बाहर गए हुए होते हैं वहाँ उनका और काम होता है, जब वो पाकिस्तान आ जाते हैं तो उनको फिर कोई काम ऐसा करने को मिलता नहीं है। मेरा उनसे यही मशवरा है कि वो जब भी वापस आएँ मुस्तकिल, तो आकर यही काम करें। इस काम में बहुत पैसा है माशाल्लाह, हिलाल काम है और बरकत है इस काम में। तो चलें नाज़रीन, देखते हैं वीडियो में सींग कैसे बनाते हैं और अगली वीडियो के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।